जापान में लकड़ी का घर बनाने की निंजा टेक्निक को देखकर आप भी चौंक जाओगे। दरअसल इस तकनीक को शशिमोनो कहते हैं, जिसमें लकड़ी को जोड़ने के लिए किसी भी लोहे की कील या फिर फेविकॉल का इस्तेमाल नहीं किया जाता, बल्कि लकड़ी में ग्रूव्स बनाया जाता है और एक दूसरे के अंदर ठूंस दिए जाते हैं। इस तकनीक से बना फर्नीचर 100 सालों तक भी ठीक रहता है और कुछ खराब होने पर जॉइंट से वापस निकालकर आसानी से बदला जा सकता है। और आपको ऐसे ही फैक्ट्स के बारे में जानने में दिलचस्पी है तो हमारे साथ जुड़े रहिए।